सुबहान अल्लाह, ये मैं क्या सुन रही। दरगाह को तोड़ने के लिए 11 बुलडोज़र आए थे मगर इसको तोड़ नहीं पाए। पूरा वीडियो को 11 बता रहे हैं, 11 बुलडोजर आए थे जिसमें के 4 इन्होंने वो जो दरगाह जो होती है मजार, उसको उखाड़ने के लिए जब ये आगे बढ़े ना तो वो टूट गया। लोगों ने बताया कि एक चलाया इन्होंने तो वो टूट गया, फिर इन्होंने दोबारा दूसरा चलाया तो वो टूट गया, फिर इन्होंने 2 इकट्ठे चलाए तो वो दोनों एक साथ टूट गए। फिर उन्होंने किसी पुलिस अफसर ने फोन कराया कि सर यहाँ 4 बुलडोजर टूट गए कि ये पर इसका मजार का कुछ नहीं हो रहा है। तो फिर उन्होंने अफसर ने मुझे नहीं पता क्या कहा, फिर वो अपनी यहाँ से गाड़ी ये सब लेकर चले गए। फिर यहाँ कोई नहीं रुका। पर किसका मजार है, किसका हजरत हैदर अली शाह है यहाँ पे जी। बेशक वली अल्लाह का दोस्त होता है और अपने दोस्त की हिफाजत अल्लाह को करना आता है। वैसे कमेंट में बताइए दरगाह कहाँ की है दोस्तों।